कहाँ लेके जा रहा है यार? एक मिनट चल तो भाई। भाई तेरे ने कार खरीदी है। क्या बात है? इसके सिस्टम के बारे में पता है भाई? नहीं भाई, मुझे इसके सिस्टम के बारे में कुछ नहीं पता। भाई ये कार हवा में उड़ती है। अबे क्या बात कर रहा है? तेरे को पता ही है कार खरीदने में मैंने कितनी मेहनत की है? बता, तूने कितनी मेहनत की है? भाई तेरे को पता नहीं यार, घर में जा जा के छोटे छोटे बच्चों की लैट्रिन साफ किया। जब वो दिन याद आता तो मेरे को रोना आता है। मत रो, कोई बात नहीं, होता है ऐसा। भाई आज की शाम तेरे नाम। चल भाई, आज पार्टी है तेरे से। चल आइया। भाई ये सब भाई ये सब पहले से इंतजाम किया रखा हुआ है। भाई ये तूने अचानक लैपटॉप कैसे खरीद लिया? भाई बताया तो था तेरे को। अच्छे, वही दूसरे के घर में जाके बच्चों की टट्टी साफ करना। हाँ भाई। मार क्यों रहा है? या तू पार्टी देने आया कि अपने घर में ऐसे ऐसे देखे जा रहा है? चल भाई आखिर लगा ही लेते हैं। चल भाई कोई बात दारू पीनी है, दारू पीनी है, दारू पीनी है। मजा आ गया। तो सुकून मिल गई। चल भाई इसको भी खत्म कर देते हैं। मजा आ गया। यार मुझे चढ़ने लगी। भाई क्यों? मार क्यों रहा है? दारू पी रहा हूं तो तुम मेरे को मार रहा है। क्यों मार रहा है बार बार यार? मार क्यों रहा है? तूने मेरे को 2 बार आंखों के सामने मारा। मैंने नहीं अभी मार दूंगा। खाली करतियां दारू दियां बोतलां, खाली करतियां दारू दियां बोतलां। तू पी के अज टल्ली हो गई, टल्ली हो गई, टल्ली हो गई, टल्ली हो गई। नाले नचदी सहेलियां दे नाल, नाले नचदी सहेलियां दे नाल, दे नच अंकुश, यार कल रात को हमें बहुत चढ़ गई थी। अब ऐसा दारू कभी नहीं पीऊंगा। चल मैं जा रहा हूँ अपने घर, तू जा रहा हूँ। ओके बाय। ठीक है, सोने जा रहा हूँ मैं। चल भाई अंताक्षरी खेलते। चल भाई। किससे गाना गाऊं मैं? हाँ तो फ्रेंड, कैसी लगी आपको वीडियो? अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कमेंट करके हमें बताओ और सब्सक्राइब करें। हंगामा बॉय। थैंक यू।